कौवे अपनी अनुकूलन क्षमता, बुद्धिमत्ता और तेज कांव कांव ध्वनि के लिए जाना जाता है। कौवे बुद्धिमान पक्षी हैं, वे बुनियादी समस्याओं को हल करने में सक्षम हैं और उनके पास उत्कृष्ट संचार कौशल हैं। हिंदू धर्म के मान्यताओं के अनुसार, यदि कौवा आपके श्राद्ध का भोजन ग्रहण कर लेता है, तो आपके पितर आपसे प्रसन्न और तृप्त माने जाते हैं। यदि कौवा भोजन नहीं करता है तो इसका अर्थ है कि आपके पितर आपसे नाराज और अतृप्त हैं। कौवा अतिथि के आने की सूचना देने वाला तथा पितरों का आश्रम स्थल माना गया है। ये प्रजाति पौराणिक कथाओं में बुरे शगुन या दैवीय संदेश के पक्षी के रूप में दिखाई देती है। फिर भी पारिस्थितिकी तंत्र में उनका महत्व निर्विवाद है। कौवे कचरा प्रबंधन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कौवों की लगभग 40 प्रजातियां हैं। ये उत्तरी यूरोप, एशिया, प्रशांत, अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका में पाया जाते हैं। ये प्रजाति एक छोटी आबादी, सीमित सीमा और अपने प्राकृतिक आवास के विनाश के कारण लुप्तप्राय के रूप में सूचीबद्ध है।